तो आज मुझे भैया के साथ जाना पड़ता है क्योंकि उन्हें थोड़ा काम होता है। तो आज जैसे ही मैं रेडी हुआ भैया ने मुझे कॉल करके बताया कि आज हमें किसी का फ्रिज ठीक करने जाना है। तो हम सारा सामान लेके निकल जाते हैं सीधा कस्टमर के घर के लिए और रास्ते के सारे गड्ढे क्रॉस करने के बाद हम फाइनली कस्टमर के घर पहुंच जाते हैं। तो ये रहा वो फ्रिज जो काफी दिनों से बंद पड़ा होता है। भैया एक एक करके जरूरत का सारा सामान बाहर निकालते हैं और काफी देर प्रॉब्लम चेक करने के बाद भैया इसे रिपेयर करने लग जाते हैं। तो इसमें लगने वाला एक सामान मिसिंग होता है तो भैया मुझे दुकान पे भेजते हैं और मैं दुकान से वो सामान लेके सीधा आके भैया को हैंड ओवर कर देता हूँ। तो रिपेयर करने के बाद उसकी गैस लीक हो रही होती है तो भैया उसमें गैस फिलअप कर देते हैं। तो गैस फिलअप करने के बाद हमारा फ्रिज रेडी टू यूज होता है। तो फाइनली हमारा फ्रिज ठीक हो चुका है। आज के इस व्लॉग में इतना ही। नीचे वाला सब्सक्राइब का बटन जरूर से दबा देना। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।